નર્મદા પરિક્રમા માર્ગ સ્વચ્છ રાખવાની માંગ નર્મદા છીલાના તિલકવાડા નર્મદા કિનારે આવેલું છે હાલમાં રોજના બસોથી ત્રણસો સંખ્યામાં પરિક્રમાવાસીઓ માં નર્મદાની પરિક્રમા કરવા નીકળે છે એ વાહનથી બાઈકથી અને પગે ચાલતા તો કોઈક તો માં નર્મદાને દંડવત કરતા પણ પરિક્રમા કરતા હોય છે એટલા માટે માના કિનારા પરિક્રમા માર્ગ સ્વચ્છ અને સુંદર હોવો જોઈએ સ્વચ્છતા અને પવિત્રતા પર ખરેખર ભાર મૂકવાની જરૂર છે સ્ટોરી રિપોર્ટ બાય પરેશ પંડ્યા તિલકવાડા सभी नर्मदा भक्तों को प्रणाम माँ नर्मदा की साधना और माँ पुण्य सलीला को सनातन धर्मों में सभी लोग आराध्य के रूप में मानते हैं माँ नर्मदा इसी माँ इसकी जीवंत परिक्रमा मान के साधक करते हैं और माँ नर्मदा की परिक्रमा करने का धार्मिक लाभ सभी व्यक्ति को पर्यंत पूर्ण लाभ मिलता है इसे पूर्वार्ध से लेके आध्यात्मिक साधना का केंद्र माना जाता है माँ नर्मदा को और माँ नर्मदा की परिक्रमा का शास्त्रों सा, में उल्लेख है माँ नर्मदा की परिक्रमा हिंदू धर्म में मान्यता है गाड़ी से पैदल दंडवत सही प्रकार की परिक्रमा की जाती है पर माँ नर्मदा के पथ और तट बिल्कुल भी स्वच्छ नहीं है माँ नर्मदा के साधक आज एक संत महात्मा दंडवत परिक्रमा कर रहे हैं कई साधक वाहन से करते हैं कई गाड़ी से करते हैं कई पैदल करते हैं और जो महात्मा जी हैं वो दंडवत साधना कर रहे हैं मौन धारण किया हुआ है और पथ इतना अच्छा नहीं है कि उस पर वो दंडवत यात्रा यात्रा कर पाए तो मैं सभी से अनुरोध करूँगा कि माँ के तट और पथ दोनों स्वच्छ हों सुंदर हों सब माँ की लीला है वैसे पथ और तट स्वच्छ और साफ होना चाहिए यहाँ साधक साधना कर सकें दंडवत परिक्रमा कर सकें वाहन से परिक्रमा कर सकें और एक मनोहारी दृश्य सबके सामने प्रस्तुत हो माँ नर्मदा सभी की मनोकामना पूर्ण करें नर्मदेवर हर महादेव आपका नाम मैं सुभाष शर्मा Uh, माँ नर्मदा के नाभि स्थल हंडिया के पास हरदा जिले का रहने वाला हूँ माँ नर्मदा जितनी नीचे उतनी ऊपर है माँ नर्मदा का नाभि स्थल कहलाता है नेवर हंडिया कच्छनी प्रजा मानीतु और कच्छनी प्रजा साथ सहकार अने प्रेम थी साकार थे एल बी मॉल एट्ले कि लुगड़ा बजार फेमिली सोरो अमरु एड्रेस भूज ब्रांच अनम એટ નાઇન એઇટ ઝીરો ફોર વન થ્રી ફાઇવ થ્રી સેવન માંડવી બ્રાન્ચ નંદનવન સોસાયટી માંડવી ભુજ હાઇવે માર્કેટયાર્ડની બાજુમાં માંડવી કચ્છ મોબાઈલ નંબર સિક્સ થ્રી ફાઈવ થ્રી સિક્સ નાઇન ડબલ વન ફોર રવિવારે આખો દિવસ શોરૂમ ખુલ્લો રહેશે